शुभ नाम आपका? हमारा नाम पूर्णिमा है। पूर्णिमा राम जी। हाँ। क्या तकलीफ थी आपको? हमारे दोषी और मतलब हाँ हाँ जी। हाँ एक माव तो अच्छा अच्छा एक दोषी ज्यादा अच्छा अच्छा जो को दोषी आवड़े बड़ू ज्यादा जो को मतलब कोई तरह रो गोलियां घड़ी ली दवाई घड़ी अच्छा ली। अच्छा कहाँ का इलाज कराया आपने बासा? मैंने जोधपुर इलाज कराया। अच्छा कौन से हॉस्पिटल में? सीलगढ़ हॉस्पिटल में पीके कर गुप्ता डॉक्टर हो। अच्छा अच्छा उन्हीं दीवी दवा तो घड़ी दी हुक्म पेण मारे कोई तरह रो फर्क नहीं पड़ी फर्क बात? नहीं पड़े जरूर ठीक है वाह दवा लो नहीं है तो मैं रोटी सही सही बात है। तो सल्ती सरकार थी सर्दी से उसके बाद में उन्हें नाडा हॉस्पिटल में खियाणी जी कनो इलाज करायो ब्याज जी कनो करायो वडेरा कनो करायो। अच्छा था पेण कोई तरह रो हर अरे जगह- शांति नहीं मिली मतलब शरीर हर जगह करवा दिया। उसके बाद में पैसे कितने लगे थे बात आपने? वैसे तो हमें गुजरात ही करायो। अच्छा पूरा घर भी पैसा बीमारी में चले गए। कोई कोई फर्क नहीं पड़ा? बालोदरे घर की स्थिति खराब हो गई? खराब हो गई अच्छा। क्योंकि हम खुद बीमार खराब हो गए। जिंदगी मेरी तो उसके बाद में आपने क्या करवाया उसने? उसके बाद में क्या किया आपने? मैंने दवा घड़ी ली। अच्छा। फर्क पड़े अभी अभी क्या ले रहे हो बासा? अभी हमने ये दवा ले ली है कौन सी बासा? आ दवा। अच्छा ये थंडर ब्लास्ट। हाँ अच्छा अच्छा इससे हमारे हर तरह का एक तो अग्नि ही जलन ही अच्छा जलन थी अंदर वो खत्म हो गई? वो खत्म हो गई। उसके बाद में वो उसमें बिल्कुल मेरे को प्यास भी बहुत कम लगती थी। अच्छा, अच्छा। गला सूखता था। इसके साथ में और क्या लिया? इसके साथ में ये लिया। अच्छा ये लिवोडॉल हाँ जो ये अच्छा हाँ। ये इसे इसे भी हमने बहुत लेडम मतलब हमारे शक्ति बात। अच्छा अच्छा और उसके बाद में और क्या लिया इसके साथ में? ये भी ठंडा अच्छा मगज भी एक आपके घर में रहता था एनी टाइम सिर दर्द था ठंडा हो गया शरीर भी दर्द था था खांसी एनी टाइम थी दम सरता था और अस्थमा की बीमारी थी बीमारी और लीवर भी लीवर भी खराब था आपके हाँ। खाना वगैरह ये कोई पसंद है। तरह वो उल्टी हो जाती थी। अच्छा अच्छा कोई भी खाना खाते उल्टी हो जाती थी उल्टी हो जाती और उसके साथ में और क्या लिया पेट आपने? दुखने लग जाता। अच्छा दर्द होता था। देखो वो गैस बन के एकदम यूं ऐसे हो जाता। अच्छा अच्छा और इसके साथ में और क्या लिया बात आपने? और ये लिया। अच्छा ये इम्यूनोडॉल। हाँ इससे अच्छा। हमारे गैस आ जाएगा सब बकेट। अच्छा गैस और ये जो हाँ। अस्थमा की बीमारी थी सांस की। सुबह 4 बजे और बाद में हम निकलने की अच्छा इंचा की हाँ। वो भी की 40 साल के बाद। ओहो और बासा वो और आगे टाइम मैं क्यों ऐसा क्या है ये क्या दवा है अच्छा उससे हमने मतलब अब शांति अब इस दवाई से लेने के बाद में आपको कितना फर्क पड़ा? बहुत फर्क पड़ा। अच्छा अभी शरीर में आपको क्या लगता है रुपये में मतलब ये मतलब ठंडा ही अच्छा शरीर हमारा ताकत हमें बिल्कुल नहीं थी। अच्छा, अग्नि थी जल रहा था वो भी कम पड़ गया। मतलब 60-65% आपको ये दवाई लेने से फर्क पड़ गया। शांति ये स्लीपियस वेलनेस की आयुर्वेद दवा है सर। अच्छा तो ये हम आयुर्वेद का काम करते हैं जिसका नाम है स्लीपियस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड है। ये एक फौजी कंपनी है साहब और ये बहुत ही बढ़िया है साहब। हर प्रोडक्ट आयुर्वेद है और केमिकल बिल्कुल ही साफ इसके अंदर नहीं है और 100% आयुर्वेद है। तो आपको अभी इस दवाई से हमारी दवाई से आप संतुष्ट हो गए? हाँ हम तो यही लेंगे। अच्छा था और भी तो किसी अगर आपके फर्क पड़ा तो और भी लोगों को बताओगे आप? हाँ बताएंगे भाई लेंगे तो ये ठीक हो जाएगा। अच्छा बहुत बढ़िया। हमारी आत्मा ये कह रही है। तो ये हाँ ये जो करने वाला नमस्कार ईश्वर है। मैं एसलीपीएस वेलनेस का डिस्ट्रीब्यूटर हूँ और आज मैं कुपलिया जो पेमाराम जी का घर है पूर्णमाराम जी का वहाँ मैं आया था और आज से 2 महीना पहले बादशाह को मैंने दवा दी थी जिसमें एक इम्यूनोडॉग थंडर ब्लास्ट और एक लिवोडॉग और एक तुलसी। और आज बादशाह को मतलब 60% फर्क पड़ा और आज हमारी कंपनी को और हमारे को बादशाह ने बहुत बहुत थैंक यू बोला। तो एसलीपीएस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और हमारे संजीव सर और हमारे महागुरु जी दिलीप सर का मैं आभारी रहूँगा कि ये हमेशा ऐसा प्रोडक्ट बनाते रहे और एक नई जिंदगी जो बादशाह को मिली इसके लिए हमारे को भी बहुत ही खुशी है आज कि हमने एक ऐसा काम किया जिंदगी में जो बादशाह को नई जिंदगी मिल गई।
तो नमस्कार बात हाँ साहब, साहब। राम राम। हाँ। और अभी टाइम और टाइम आपको ये टाइम टू टाइम दवा लेनी है हाँ, ले लेंगे। और 2 महीना और लेनी है साहब, आपके ले जड़ से लेंगे। खत्म हो जाएगी हाँ, बीमारी। ठीक। थैंक यू एसडीपीएस, हाँ, ठीक। थैंक यू, हाँ। नमस्कार।